الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. حضرات و خواتین, بات یہ ہے کہ انسان کی زندگی منصوبہ بندی کا تقاضا کرتی ہے. انسان کی حاجات, انسان کی ضروریات بہت ہیں, اور دنیا میں پریشانیاں مصیبتیں بہت ہیں. نہ حاجات سے خالی دنیا اور نہ پریشانیوں سے خالی دنیا. ہر شعور والا شخص کچھ چیزوں کو حاصل کرنا چاہتا ہے اور کچھ چیزوں سے بچنا چاہتا ہے. جنہیں لینا ہے انہیں لینے کے لیے کیا کرے, اور جن سے بچنا ہے ان سے بچنے کے لیے کیا کرے, اس بارے میں بہت بڑی تعلیم, بہت بڑی عقل و دانش, بہت بڑے کاروبار کے باوجود انسان بے بس ہوتا ہے. اور بے بسی کا سبب یہ ہے, ہر انسان نہیں جانتا کہ کل نہیں, شام کو نہیں, کوئی انسان نہیں جانتا کہ آئندہ لمحہ میں کیا ہوگا. اور منصوبہ بندی تقاضا کرتی ہے کہ علم ہو, معلومات ہو, جن کی بنیاد پر منصوبہ بندی کی عمارت کھڑی کی جا سکے. اب یہ علم کیسے ہو, یا بالفاظ دیگر منصوبہ بندی کے لیے یہ جو بنیاد ہے آپ اسے علم کہیے, گائیڈنس کہیے, رہنمائی کہیے, کیسے ہو, یہ سوال اور اس رہنمائی کی ضرورت آج ہی کے انسان کو نہیں, یہ قدیم سے ہے. جاہلیت کے لوگوں نے اس سلسلے میں اپنی رہنمائی کے لیے کتنے ہی طریقے جاری کر رکھے تھے. پرندہ لیتے, اسے اڑاتے, دائیں طرف جاتا, جو سوچا ہے کر گزرو, بائیں طرف جاتا نہ کرو, تیر پھینکتے یا تیر نکالتے اور ان پہ لکھتے, تین تیر پھینکتے, ایک کرو, ایک نہ کرو, ایک کچھ بھی نہیں, کرو آتا تو کرتے, نہ کرو چھوڑ دیتے, کچھ نہیں پھر پھینکتے. کتنے طریقے بنا رکھے تھے. اللہ رب العالمین نے ان طریقوں کو حرام قرار دیا, اور ان طریقوں کے کرنے والوں کے بارے میں سخت وعید بیان فرمائی, اور وہ اس وقت ہماری گفتگو کا حصہ نہیں. لیکن بات یہاں تک نہ رکی. شریعت اسلامیہ میں یہ قاعدہ ہے کہ جب رب العالمین انسانوں کی مصلحت کے پیش نظر کسی چیز کو حرام قرار دیتے ہیں
उसका बदल देते हैं, सब्स्टिट्यूट देते हैं, अल्टरनेटिव देते हैं। जिना को हराम करार दिया, निकाह दिया, सूद को हराम करार दिया, तिजारत दी। जब मुस्तकबल की मंसूबाबंदी के लिए रहनुमाई के जाहिली तरीकों को हराम करार दिया तो अपने बंदों को उसका बदल देने से महरूम न फरमाया। ऐसा बदल दिया, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। बंदा रहनुमाई भी पाए और नेकियों के अंबार भी जमा करे। रहमान और रहीम रब की शरीयत और, जाहिलियत की बातें और। इसके लिए क्या दिया? सलातुल इस्तिखारा दी, इस्तिखारा दिया। और इस्तिखारा, मोटी बात अभी तफसील इंशाल्लाह सुनते हैं। इस्तिखारा दो रकत नमाज और दुआ। तो नमाज, जब बंदा नमाज में खड़ा होता है अपने रब से सरगोशी करता। नमाज का अगर इसके अलावा और कुछ फायदा न हो, सिर्फ यही एक हो, तो नमाज की बुलंदी को जानने के लिए क्या कम फायदा है। किसी जिम्मेदार से मिलना हो, साइवीन फरियादी मिन्नते करते हैं और क्या कहते, साहब से एक दफा बस मुलाकात करवा दो, मिले न मिले मुलाकात करवा दो, हमारा सफर खोटा ना जाए। और यहां रब्बुल आलमीन से नमाज सरगोशी करवा रही है। और फिर नमाज में सजदा है कि सजदा में बंदा अपने रब के सबसे ज्यादा करीब होता है। और सजदा है जिसमें दुआओं के कबूल करने के इम्कानात बहुत ही ज्यादा होते हैं। और फिर दुआ है कि अल्लाह के यहां इस कायनात में दुआ से ज्यादा इज्जत वाली चीज कोई नहीं। अगर मैं आप आज की इस मजलिस से सिर्फ एक यही बात ले जाएं कि अल्लाह पाक ने जाहिलियत की बातों का जो बदल दिया, वो न सिर्फ मकसद को पूरा करता है बल्कि नेकियों के खजाने बंदे के लिए जमा करवाता है। आइए इस्तखारे के बारे में तफसील का आगाज करते हैं उस हदीस मुबारक से जिसे इमाम बुखारी, इमाम अबू दाऊद, इमाम तिरमजी, इमाम नसाई और इमाम इब्न माजा पांचों ने रिवायत किया। अब जारी है मलिक साहब, आवाज क्या था बच्चा, थोड़ी थोड़ी जा रही जी, जाओ फिर देख के आओ बेटा। बाहर जाके बात करना जरा, अगर कोई बात तवज्जो फरमाइए। हजरात आइम्मा बुखारी, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई, इब्ने माजा ने हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हो के हवाले से इस हदीस को रिवायत किया। उन्होंने बयान किया
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها. حضرات و خواتین پوری توجہ دیں، شاید کہ اللہ کے فضل و کرم سے میں کچھ بیان کرنے کا حق ادا کر سکوں اور فائدہ لے کے جائیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں استخارہ تمام معاملات میں سکھایا کرتے تھے، کما یعلمنا السورۃ من القرآن، جیسے کہ ہمیں قرآن کریم کی سورت سکھاتے تھے. اتنی عظیم باتیں ہیں حدیث کے اس ٹکڑے میں. نمبر ایک، آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے استخارہ صحابہ کو ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ نہیں سکھایا. حدیث شریف کے الفاظ ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں استخارہ سکھلایا کرتے تھے. ایک دو چار دفعہ کی بات نہیں، کتنے ہی دفعہ سکھلایا. اور حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی بات کو ایک مرتبہ ہی سکھلائیں، اس کی شان و عظمت کے یہ بہت کافی ہے. اور جو دو چار مرتبہ سکھلائیں اور زیادہ، اور جس کے سکھلانے میں استمرار ہو، کانٹینیوٹی ہو، تسلسل ہو، اس کی شان کتنی ہوگی. اور اس کے بعد فی الامور کلہا، تمام معاملات میں، دین کا معاملہ، دنیا کا معاملہ، معیشت کا معاملہ، سیاست کا معاملہ، خانگی زندگی کا معاملہ، پبلک لائف کا معاملہ. الفاظ کے ترجمہ پر غور فرمائیے. اللہ کرے کہ میرے کہنے اور آپ کے سننے کا مقصد اپنا اپنا فائدہ لے کے جائیں. قرآن و سنت کے باغ میں آئے ہیں، اپنے دامن کو لبریز کر کے جائیں. فی الامور کو، جی بیٹا جی، الحمدللہ، ماشاءاللہ. اور بیٹیوں اور بہنوں سے گزارش ہے، آج خواتین کے یہ ہمارا پہلا تجربہ ہے، جو کوتاہی ہے وہ معاف کر دیں. توجہ فرمائیں، فی الامور کلہا. بیٹی کا رشتہ کرنا ہے، دو چار جگہیں ہیں، کہاں کریں؟ استخارہ کریں. کاروبار، ایک سے زیادہ باتیں سامنے ہیں، کیا کریں؟ لاٹ ہے، بیچیں نہ بیچیں، خریدیں نہ خریدیں، استخارہ کریں. بچے کو داخل کروانا ہے، کہاں کروائیں؟ سفر پہ جانا ہے نہ جائیں، سودا خریدنا ہے نہ خریدیں. فی الامور کلہا، چھوٹا ہو بڑا ہو، دین کا ہو دنیا کا ہو، خانگی زندگی کا ہو عام زندگی کا ہو، فی الامور کلہا. اور یہاں یہ بات نوٹ کر لیجئے، جو فرائض اور واجبات ہیں ان میں استخارہ نہیں. عصر کی نماز، اذان ہوئی، مسجد میں جاؤں کہ نہ جاؤں، استخارہ کروں؟ یہ بات استخارے والی نہیں. جو باتیں پہلے سے ڈیسائیڈڈ ہیں ان میں استخارہ کرنا کیا ہے؟ زکوٰۃ فرض ہے، دوں کہ نہ دوں، روزے، اور اسی طرح ماں باپ کا ادب فرض ہے، بیوی بچوں کے حقوق پورا کرنا فرض ہے، خاوند کا احترام فرض ہے، اس میں استخارہ کاہے کا؟ جن باتوں میں شریعت کا فیصلہ آ چکا اس میں استخارہ نہیں.
मोटी बात सादा लफ्जों में इस्तिखारा उन तमाम बातों में है जिनमें बंदे को इख्तियार है कि करे न करे, या दो चार दस बातों में से कौन सी इख्तियार करे। बात वाजी हो रही है। इसी टुकड़े में एक और बात, आहदरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिखारा इस तरह सिखलाते जिस तरह कुरान करीम की सूरत सिखलाते। इस टुकड़ा में जो बात है, मुहद्दिसीन ने इसके बारे में बहुत कुछ फरमाया। एक बात यह है कि जिस तरह कुरान करीम रब्बुल आलमीन की तरफ से हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजी हुआ, इसी तरह इस्तिखारा भी आपकी तरफ से नहीं, रब्बुल आलमीन की तरफ से। आप कुरान पाक में है, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, आहदरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ख्वाहिश से नहीं बोलते, अल्लाह की वही से बोलते हैं। एक और बात कि कुरान पाक की सूरतों के सिखलाने में इंतहाई एहतमाम, बेपनाह एहतमाम। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिखारे के सिखलाने का बहुत एहतमाम करते, बहुत ज्यादा तदकीक से, बारीक बीनी से इस बारे में तालीम देते। आगे चलने से पहले मैं आपकी उम्मत में से हैं इंशाअल्लाह, और आपके हौज़े कौसर पर जाने की अल्लाह से उम्मीद करते हैं, तो हमें भी ये तरीका अपनाना चाहिए, सीखें और अपने घरों में इसके सिखाने का एहतमाम करें। आपने फरमाया इज़ा हम अहदुकुम बिल अम فَلْيَرْقَ رَقْعَتَيْنِ غَيْرَ الْفَرِيدَةِ, फरमाया जब तुम में से कोई किसी बात के बारे में इरादा करे कि करूं न करूं, तो दो रखते फर्ज नमाज के अलावा पढ़े, दो रखते फर्ज नमाज के अलावा पढ़े। रुक जाइए, अहादीस से जो साबित है वो दो रकतों का पढ़ना है। इससे ज्यादा मेरे इल्म के मुताबिक किसी हदीस से साबित नहीं, एक भी नहीं, तीन भी नहीं, चार भी नहीं, छह भी नहीं। जिसने सुन्नत के मुताबिक इस्तिखारा करना है वो क्या करे, दो रकत। साथ साथ कुछ मजीद तफसीर भी अल्लाह की तौफीक से सुनते जाएं। ये दो रकतें पढ़े। अब मामला ऐसे है दो रकते पढ़ने का मौका ही नहीं, आदमी किसी ऐसी जगह है और वुजू भी नहीं और पाबंद है, फौरी जवाब दो, और मोहताज है कि अपना फैसला सुनाए। जिंदगी में ऐसे वाकयात होते हैं, क्या करें। हदीस पाक में इस बारे में मुझे जवाब नहीं मिला, अलबत्ता उलमाए उम्मत ने जवाब दिया है। ऐसे मौके पर ये शख्स खड़े खड़े, बैठे बैठे, जहां है इस्तिखारा की दुआ पढ़ ले। अल्लाह पाक वदूद रऊफ रहमान रहीम है, जानते हैं कि अब बंदा इस हालत में है कि वजू करना और शायद अल्लाह हर मुसीबत से महफूज रखे, बस औकात आदमी की तहारत भी नहीं और मौका भी नहीं, अल्लाह बचा के रखे। मुश्किलात दुनिया में हैं,
इस्तिखारा की दुआ पढ़े और अपने रब से खैर तलब करे। एक और बात, एक खातून, उसके ऐसे दिन हैं कि नमाज है ही नहीं, माहवारी है या जचगी के दिन है, और जरूरत है उसे अपने रब की रहनुमाई की, क्या करे। इस बारे में भी बाज़ उलमा ने यह जवाब दिया कि अब वो नमाज तो पढ़ नहीं सकती, दुआ पढ़ सकती है, वो भी अपने रब से दुआ के, इसी दुआ के जरिए खैर तलब कर। एक और बात, इस्तिखारा किस वक्त करे। लोगों ने देसी बातें बना रखी है, रात को सोने के वक्त इस्तिखारा करे और इस्तिखारे के बाद किसी से गुफ्तगू ना करे और बिस्तर पे चला जाए। अहादीस में ये बात साबित नहीं। साबित क्या है? फलयरका रकअतैन गैर अल-फरीदा, फर्ज नमाज के अलावा दो रकत पढ़े, रात की दिन की कोई पाबंद नहीं। और लोग फिर सिर्फ रात को पढ़ने पर ही नहीं ठहरे, उसके बाद ख्वाब को भी साथ जोड़ा है। ये देसी बातें, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से इसका कोई सबूत नहीं। और बात वो है जो अल्लाह की किताब में और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में, बाकी हम उससे बेनियाज। एक और बात, वो औकात जिनमें नमाज का पढ़ना ममनू है, फजर के बाद सूरज निकलने तक, उस वक्त जब सूरज पूरी बुलंदी पर हो, निस्फ नहार मिड नून, और जब सूरज डूब रहा हो और उससे पहले असर से लेकर गुरूब आफ्ताब तक, क्या इन ममनुआ अवकात में नमाज इस्तिखारा के लिए, इस्तिखारे के लिए दो नफल पढ़े कि ना पढ़े। दो राय, एक राय यह है कि इन ममनू अवकात में न पढ़े, क्योंकि अगरचे इस्तिखारा में इसका जिक्र नहीं कि इस वक्त न पढ़ो, लेकिन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आम इरशादात हैं कि इन ममनू अवकात में नमाज न पढ़े। और दूसरी राय यह है कि ये नमाज इसका सबब ठहरा, जब बंदे को जरूरत हुई, जिस तरह नमाज जनाजा असर के बाद पढ़ सकता है, इसी तरह नमाज इस्तिखारा भी पढ़े। मेरी राय क्या है, मैं न 3 में न 13 में, लेकिन एक मशवरा तन बात करता हूं, कोशिश करे कि औकात ममनुआ में न पढ़े। हां, अगर किसी ऐसे मामले में है, असर के बाद मामला पेश आया और अभी उस बारे में फैसला सुनाना है, तो इसमें शायद एक तरीका तो वही है जो पहले अर्ज कर चुका, दुआ इस्तिखारा पर इक्तिफा करे, इस्तिखारे की दुआ पढ़े और इंशाअल्लाह अल्लाह पाक खैर डालेंगे। और दूसरी बात, और ये भी मैं ताकीद के साथ नहीं कह रहा, कि अगर इस वक्त दो नफल पढ़ के इस्तिखारा करे तो शायद अब उसकी मजबूरी की वजह से ममनुआ वक्त वाली बात उस पर चस्पा ना हो। मोटी बात यह है कि सलात इस्तिखारा 24 घंटों में जब चाहे सवाए ममनुआ औकात के पढ़ सकता है, और नींद से पहले, सोने से पहले पढ़ने की कोई दलील नहीं। सुम्मा यकुल,
फिर कहे। और यहां एक और बात समाज फरमा लीजिए, शरीयत की आसानी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को इस्तिखारे की तालीम दी, और एक दो चार दफा नहीं, हदीस के अल्फाज में है, ये आप तसलसल से सिखलाते हैं। और ये भी हदीस में सुन चुके हैं कि सब मामलात में, लेकिन आसानी ये है कि ये फर्ज या वाजिब नहीं, जो चाहे इस्तिखारा करे, अगर न करे उस पर कोई गुनाह नहीं। नोट फरमा लीजिए, करे तो खैर है, न करे तो कोई गुनाह नहीं। फिर आपने फरमाया उसे चाहिए कि ये दुआ पढ़े, और इस दुआ से पहले एक बात इब्तिदाही से नोट कर लें, इस्तिखारा अरबी में बार इस्तिफाल होता है, खैर उससे पहले अलिफ सीन ते, इसका माना होता है किसी चीज को तलब करना, इस्तिखारा खैर को मांगना, खैर को तलब करना, किससे बोलो, यह है इस्तिखारा का लफ्जी माना, अल्लाह ताला से खैर का तलब करना। सुम्मा लियकुल, फिर वो कहे अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तकीरुक बिइल्मिक व अस्तकदिरुक बिकुदरतिक व अस्अलुक मिन फज़लिक अल-अज़ीम फइन्नक तक़दिर व ला अक़दिर व तअलम व ला अअलम व अंता अल्लामुल गुयूब। ए अल्लाह, यकीनन मैं आपसे खैर को तलब करता हूं, आपके इल्म के साथ कि आप जानने वाले हैं मैं जाहिल, और मैं आपसे ताकत तलब करता हूं, आप कुदरत वाले हैं मैं बेबस हूं, और मैं आपसे आपके बहुत बड़े फजल से सवाल करता हूं, क्योंकि आप कुदरत रखते हैं, मैं गैर कादिर हूं, मैं बेबस हूं, आप जानते हैं और मैं नहीं जानता, और आप गायबों को गैब की बातों को बहुत जानने वाले हैं। तवज्जो फरमाइए, वाह या अल्लाह मुझे आपको हदायत दे दे, ये बात मुझे समझने और आप तक पहुंचाने की तौफीक दे दे। इस दुआ में अल्लाह जाने कितनी खैर है, एक बहुत ही बड़ी बात बाहर वाले साथियों से कहें, एक लफ्ज भी ना बोले, तवज्जो फरमाइए। इस दुआ में जो अजीम बातें हैं, सारी दुआई अजीम, एक बात बंदा अपनी नफी कर रहा है, बंदा अपनी नफी कर रहा है और सब कुछ अपने मौला का तस्लीम कर रहा है, हजरत खवसीब कर, बंदे की खुशबख्ती सआदत खुश नसीबी उसका राज इसमें है कि अपनी नफी करके सब कुछ अपने मालिक का माने। जो शख्स इस मुकाम पे पहुंच गया उसने इंशाअल्लाह अपने आप को अल्लाह के फजल से दुनिया और आखिरत की सआदतों के चश्मे पर लेगा। मेरी आपकी एक बहुत बड़ी खराबी, मैं खान साहब समझते पंजाबी की, मैं
कोई मेरी गुफ्तगू सुबह से जो मैंने की है उसको रिकॉर्ड करके उसमें से मैं निकाले तो कितनी दफा होगा, मैं ही होगा, है ऐसे कि नहीं? मैं हम असी अल्लाह के हां ये खोटी बात है। तू क्या है, साइकिल का टायर पंक्चर होने के लिए कुछ वक्त लगता है, मेरे पंक्चर होने में इतना वक्त लगता है, बल्ब ऑफ करने के लिए बटन दबाना पड़ता है, मेरे ऑफ करने के लिए अल्लाह कुछ दबाना पड़े, दुआ इस्तिखारा इसकी रूह आप सुन चुके हैं, अल्फाज भी तर्जमा भी क्या है, मैं कुछ भी नहीं, कुदरत आपकी मैं आजिज बंदा, आप इल्म वाले मैं जाहिल बंदा, और उसके बाद और ये दुआ सिर्फ जबान ही से ना पढ़े, अगर इस्तिखारा का फायदा हासिल करना चाहता है तो सिर्फ जबान ही से ना पढ़े, दिल के यकीन के साथ पढ़े। और गौर फरमाइए, अगर अल्लाह मुझे इस बात का यकीन दे दे तो मेरा हाथ किसी पर जुल्म के लिए उठेगा, जबान किसी के बारे में नाजुका बात कहने की जरूरत करेगी, आंख अल्लाह की नाफरमानी में कुछ देखने की हिम्मत रखेगी? खरी खरी बात फजल इलाही के लिए, और आप सब हजरात और खवातीन के लिए, हमारी बर्बादियों का बहुत बड़ा सबब बोलते तो हैं अंदर, थोड़े हैं खुश नसीब जो अंदर से भी इस बात का यकीन रखते। और इस्तिखारा में इस बात की तरबियत है, जब हर काम में इस्तिखारा करेंगे, ये बोलेंगे और कोशिश करेंगे कि दिल में भी यकीन आ जाए, तो इंशाअल्लाह सिर्फ वही बात नहीं जिसमें इस्तिखारा कर रहे हैं, सारी जिंदगी सुधर जाए। मेरा तरीका अल्लाह के फजल करम से टूटा टूटा यही रखने की कोशिश रही है और है कि वक्त से ज्यादा न रहे, लेकिन नजर आ रहा है कि बाकी 7 मिनट हैं, बात मुकम्मल ना हो पाएगी, तो मैं 7 मिनट में बात को बंद वाइंड अप करूं या ज्यादा वक्त दे, जो चाहते हैं ले नजर आ खड़ा करें, मुझे इत्मीनान हो जाए। चलिए फिर ओपन चेक दिया है या पाबंद किया है? मलिक साहब कह देने चाय दोबारा गर्म करवा दे, साथियों की चाय ठंडी ना हो जाए। ये नमाज के किस हिस्से में पढ़नी है जी? अभी आ रहा है उसके बाद क्या पढ़े? اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري, या कहे कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था في عاجل امري وعاجله, मेरे दुनियावी काम में और मेरे उखरवी काम, दोनों में से जो चाहे बोल ले, या कहे ऐ अल्लाह ये काम मेरे दीन में, मेरी मईशत में, मेरे मामले के अंजाम में ये बोले, या कहे ऐ अल्लाह अगर आप जानते हैं कि ये मामला मेरे फौरी मामले में यानी दुनिया में और मेरे आखिरत के मामले में, दोनों में से जो भी बोले इंशाअल्लाह ठीक है, मेरे लिए बेहतर है दीन में, माईशत में, अंजाम में या दुनिया और आखिरत में, फक दूर हो भी, तो
उसको मेरे कंट्रोल में कर दीजिए। सौदा लेने जा रहा हूं, खैर है तो सौदा अपने फजल से मेरे कदमों में ले आए। फकदुर होली, मुझे उस पर काबू दे दीजिए। वयस्सिर होली, और उसका पाना मेरे लिए आसान कर दीजिए। और फरमाइए जो दुआ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं सारे मिल जाएं, उस ऐसी दुआ नहीं बना सकते। सुम्मा बारिक ली फी, सिर्फ यही नहीं कि ये दे दे, फिर उस देने के बाद मेरे लिए उसमें बरकत अता फरमा दे। और बरकत के मानी में एक ये है कि ऐसी नेमत देना कि उस नेमत में साथ साथ इजाफा हो, कमी ना आए, और इस तरह की नेमत हो कि उस नेमत के बाद जवाल ना आए, और ऐसी नेमत हो कि उसके बाद उस नेमत की वजह से आखिर में आजाब में मुब्तला न किया जाए। बरकत में तीन माने हैं। हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बोला हुआ लफ्ज रब्बे कायनात गवाह है, किसी मखलूक में से किसी का बोला हुआ लफ्ज उन तक नहीं पहुंच सकता। जो मांग रहा हूं दे दो, और सिर्फ देना नहीं उसमें इजाफा भी कर देना, और फिर इजाफा ही नहीं उस पर जवाल भी ना आए, और फिर जवाल ही नहीं से माफूल नहीं बल्कि आखिरत में उसकी वजह से मुझे अजाब ना आए। बरकत के में ये तीनों बातें। वह इनकुन तत्म, और अगर आप जानते हैं अन्नहादल अम्र शर्री फी दीनी व माशी व आकिबत अम्री, और अगर आप जानते हैं कि ये काम मेरे दीन में मेरी मईशत में और मेरे अंजाम में मेरे लिए बुरा है, या ये अल्फाज क्या है, फी आज अम्री व आज ही, मेरी दुनिया में या मेरी आखिरत में बुरा है, यहां नोट फरमाइए और अच्छी तरह नोट कीजिए। इस्लाम इसमें सिर्फ दीन नहीं, इसमें दीन के साथ दुनिया भी है। और वो बंदा जो कहता है कि बस दीन ही दीन, उसने इस्लाम को नहीं समझा। इस्लाम इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों में सआदत के लिए आया है। देख लीजिए इस दुआ में भी, दुनिया को छोड़ दो, है कहीं जिक्र? बात कहां से शुरू की, दुनिया पहले आखिरत तो बाद में, लेकिन ऐसी दुनिया वो बिल्कुल ठीक नहीं जो आखिरत को बर्बाद करे। तो क्या फरमाइए, अगर ये बात मेरे लिए दीन दुनिया अंजाम के एतबार से बुरी, फसरिफ अन्नी, इसको मुझसे फेर दीजिए, वसरिफ नी अन्हु, और सिर्फ उसको ही ना मुझसे फेर दीजिए, मुझे भी उससे फेर दीजिए। मेरे दिल में दिमाग में उसकी जो चाहत जो सोच है खत्म हो जाए, ये ना हो वो फिर जाए और मैं बीमार हो जाऊं। ओहो क्या हो गया, नहीं मेरा दिल भी उससे फेर दे, और बस अल्लाह अकबर। और फरमाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के साथ इस दुआ में शफकत की, वक्दुर लियल खैर हैस, वक्दुर लियल खैर हैसो कान, और मेरे लिए जहां भी हो खैर को मुकद्दर फरमा दे।
ये रिश्ता जो बेटी का आ रहा है, अगर ठीक नहीं उनको मुझसे फेर दे, मुझे उनसे फेर दे और बस, नहीं दुआ खत्म नहीं हुई। उसके बाद बेटी का रिश्ता नहीं करना, ये तो नहीं बात। मुझे फिर वो अता फरमा जो खैर है, जहां से जहां भी है, आप जानते हैं, मुझे तो पता नहीं। सुम्मा रज़िनी बिह, और जहां से आपने इसके बदले में खैर अता फरमानी है, मुझे भी उस पर राजी कर दे। बात समझ में आ रही है? फेरो, और यहां बात खत्म नहीं की। उसके बाद क्या करो? जहां ठीक है वो दो, और सिर्फ ये नहीं कि दो, उसके साथ क्या करो? दिल भी मुतमइन हो जाए, चेहरे पे खुशी आ जाए। ये जो हमने पढ़ा, اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر, اے اللہ اگر آپ جانتے ہیں یہ معاملہ, تو هذا الامر اس کی بجائے وہ کام جو کر رہا ہے اس کا نام لے, اس پلاٹ کا خریدنا, اس جگہ رشتہ کرنا, آج سفر کرنا, سفر کرنا نہ کرنا, عربی میں ہو تو کروے, پشتوں میں, فارسی میں, اردو میں, اس زبان میں کر سکتا ہے. اب ایک اور سوال ہے جو خان صاحب نے کیا, یہ دعا کس وقت پڑھے؟ اس بارے میں دو رائے میں نے علماء کی پڑھی ہیں. ایک یہ ہے کہ سلام پھیرنے کے بعد, کیونکہ آپ نے فرمایا جب تم میں سے کوئی کسی کام کا ارادہ کرے تو دو رکعتیں پڑھے فردوں کے علاوہ, پھر کہے, تو پھر سے معلوم ہوتا ہے دو رکعتوں کے پڑھنے کے بعد. اور بعض علماء نے فرمایا کہ سلام سے پہلے, دونوں میں سے جو بھی کرے, لیکن اللہ تعالی بہتر جانے. جو بات حدیث پاک سے واضح سمجھ میں آ رہی ہے وہ نماز سے سلام پھیرنے کے بعد. ایک اور بات, سلام پھیرنے کے بعد فوراً یہ دعا پڑھے یا اس سے پہلے کچھ پڑھے؟ ایک اور حدیث میں ہے, آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اللہ کی نماز پڑھے تو اس کے بعد رب ذوالجلال کی تحمید و تمجید کرے, اللہ کی تعریف کرے. تو اس حدیث کو ملانے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے, دو رکعت پڑھے اس کے بعد اللہ کی تعریف کرے, الحمدللہ رب العالمین کہے, یا ساری سورہ فاتحہ پڑھ لے, یا اللہ کی تعریف کے لیے اور کلمات کہہ لے. اس کے بعد ایک اور کام کرے کہ اللہ کی تعریف کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے. اور اس کا ثبوت اس طرح ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کرنے کا جو طریقہ سکھلایا ہے وہ اس طرح ہے کہ پہلے اللہ کی حمد و ثنا ہو, پھر مجھ پر درود ہو, پھر دعا. اللہ تعالی بہتر جانے. متعدد حدیث کی روشنی سے جو بات سمجھ میں آتی ہے, دو رکعت نفل پڑھے, سلام پھیرے, اس کے بعد اللہ کی تعریف کرے, اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے, اور سب سے شاندار درود نماز والا درود, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, آخر تک. اس کے بعد یہ دعا پڑھے. اس کے علاوہ کچھ باتیں مزید سماعت فرما لیجیے.
कोशिश तो की है कि साथ साथ मजीद बातें भी वाज़े होती जाए, लेकिन मजीद आसानी और इंशाअल्लाह खैर के इरादे से कुछ लोग इस्तिखारा करते हैं कुरान पाक के साथ। कुरान पाक खोला, यहां से निकला, उससे पाल लेते हैं, ये साबित नहीं है। जिन पर कुरान करीम अल्लाह ने नाज़िल किया और जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक सिखलाया, ना आहदरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात साबित है और ना हजरात सहाबा से। इस्तिहारा है वो जो नबी पाक सामने सिखलाया है। बाजो दूसरों के लिए इस्तिहारा करते हैं और बाज लोगों ने तो शायद ये पेशा बना रखा है। जहां तक मैंने थोड़ा बहुत पढ़ा है, किसी हदीस से इस पेशे का सबूत नहीं मिलता कि फलां दूसरों के लिए इस्तिहारा कर रहा है। इसके अलावा इस्तिहारे के हवाले से चंद वाकयात इंतहाई इख्तिसार से सुन लीजिए। इमाम मुस्लिम हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से रिवायत करते हैं, ज़ैनब बिन्त जहश रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उनका निकाह हुआ था, निकाह खत्म हो गया नबी पाक सल्लम के मशवरा से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें पैगाम भेजा अपने साथ निकाह के लिए और उनकी इद्दत खत्म हो चुकी, तवज्जो फरमाना, उन्हें पैगाम भेजा निकाह के लिए कि क्या आपको मेरे साथ निकाह करना पसंद है। ये पैगाम अल्फाज तो ये ना थे लेकिन मकसद ये था। उनका जवाब क्या था सुनिए, मैं तो बहुत ज्यादा हैरत में मुब्तला हुआ जब मैंने ये पढ़ा। अर्ज किया, मा अना बिसानिअत शैअ हत्ता अस्तअमिर रब्बी, मैं उस वक्त तक कुछ न करूंगी जब तक मैं अपने रब से मशवरा न करूं। अल्लाह अकबर। तो फिर क्या हुआ, जैसा कोई अपने रब से गुमान रखता है अल्लाह उसी के मुताबिक उससे मुआमला करता है। बीबी ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इसके बाद उठी और घर में जो नमाज की जगह थी, अल्लाह अपने रब से मशवरा करने के लिए खड़ी हुई। कुरान पाक में आयात आ गई कि अल्लाह ताला ने बीबी ज़ैनब को नबी पाक सब के हरम में उनके निकाह में शामिल कर दिया। ये थे लोग जो इस बात की हैफियत से आगाह थे कि अल्लाह से मशवरा क्या शान है। इमाम बुखारी रहमहुल्लाहु ताला उन्होंने सही बुखारी, और सही बुखारी को अल्लाह ने जो मुकाम दिया है पूरी उम्मत सही बुखारी की के बारे में मुत्तफिक है कि इसकी सारी अहादीस सही है, और उलमा का इजमा है कि कुरान पाक के बाद सबसे सही किताब सही बुखारी। इमाम बुखारी ने सही बुखारी में अहादीस को शामिल करने के लिए जो कुछ किया उसमें से एक बात सिर्फ सुनिए, जो कुछ किया वो एक मुस्तकिल दर्स नहीं किताब है। इमाम बुखारी खुद फरमाते हैं कि मैंने अपनी इस किताब में छान पटक कर चुके हैं, सब कुछ रिसर्च जो कुछ करना था
जमीनी हद तक जो करना था कर लिया, फरमाते हैं कि उसके बाद मैं दो रकअत नमाज पढ़ता, अल्लाह ताला से इस्तिफारा करता, उसके बाद मैं उस हदीस को अपनी किताब में दर्ज करता। जब उन्होंने ऐसे किया तो अल्लाह ने उनकी कोशिश को जाया किया। ये किताब को जो अल्लाह जो शान दी है अल्लाह ने दिया, ये किसी और 256 हिजरी में फौत हुए, आज 1437 है, 19 साल कम 12 सदियां गुजर चुकी है। सही बुखारी का नाम कितना है अहले इस्लाम, लेकिन ये भी तो गौर कीजिए कि उसके पसे मंदर में रब से ताल्लुक कितना। हर हदीस के दर्ज करने से पहले अपने अल्लाह से बदरिया इस्तिखारा मशवरा करते हैं। इन्हीं बातों पर आज की गुफ्तगू का इख्तिताम करते हैं। अल्लाह ताला से आजिज़ाना इल्तिजा है कि हमें भी इस इस्तिखारा जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को तालीम नहीं दी, बल्कि जिसकी तालीम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया करते थे, जिसकी तालीम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत को दिया करते थे, अल्लाह हमें भी उनके इत्तिबा करते हुए इस्तिखारा वाला बना दे। अपने मामलात सारे में इस्तिखारा करने वाले बन जाएं, अपने अहलोयाल को इस्तिखारे की तालीम देने वाले बन जाए। अल्लाह ताला हमारी मजलिस को मुबारक बनाए, कहने सुनने की गलती को अपनी रहमत से मुआफ़ फरमा दे, और जो बात उनकी तौफीक से कही और सुनी गई अपनी रहमत से उसे कबूल फरमा दे। ऐ अल्लाह हमारी मजलिस को मुबारक बना, ऐ अल्लाह आपके घर में सब कुछ छोड़ छाड़ के हजरात व ख़वातीन का आना, ऐ रब्बे करीम आपकी तौफीक के बगैर ये मुमकिन है। अल्लाह कबूल फरमा ले, परेशानियों को दूर फरमा दे, नेक मुरादों को पूरा फरमा दे, बीमारियों को रफा फरमा दे, आने वाली मुसीबतों आफतों हादसात से महफूज फरमा दे। अल्लाह बुरी मौत से बचाना, अल्लाह बुरी मौत से बचाना, अल्लाह किसी जालिम बदबख्त को हम पर गालिब न कर, अल्लाह किसी का कायनात में मोहताज न बनाना, अपना मोहताज और फकीर बनाए रखना, और पूरी कायनात से अपने पास मुलाकात के लिए जाने के वक्त तक पूरी कायनात से बेनियाद रखना। अल्लाह हसद तालों अदालतों जेलों थानों उनमें जलील व ख़ार होने से बचाना, अल्लाह इन मुकामात पे जो जलील होना है इसकी बजाय अपने रूबरू सजदों में दीन में इबादत में लगाए रखना, अल्लाह जो माल और दौलत और वक्त वहाँ खर्च होना है अल्लाह अपने फजल करम से अपने मस्तों पर लगाने की तौफीक अदा फरमाना। अल्लाह हमारी औलादों पर रहम फरमा, अल्लाह हमारी कमजोर बेटियों पर रहम फरमा, अल्लाह बेटों पर रहम फरमा, घर वालों पर रहम फरमा, बहुओं दामादों पर रहम फरमा, पोते पोतियों नवासे नवासियों पर रहम फरमा, अल्लाह हमारे बहन भाइयों पर रहम फरमा, उनके अहलोयाल व नस्लों पर रहम फरमा, अल्लाह हमारे वालिदैन पर अपनी रहमतों की बरका बरसा, अल्लाह हालत ईमान पर फौत होने वालों के तमाम गुनाहों को मुआफ फरमा, और हम नाकारों को उनके लिए सदका जारिया बना। अल्लाह वालिदैन के हुकूक हम पूरे नहीं कर सके, अल्लाह हमारी कोताहियों गुस्ताखियों उनको मुआफ फरमा, और उसके बदले में अपनी रहमत से उन्हें बहुत बुलंद दर्जात अता फरमा, और अल्लाह जिनके वालिदैन जिंदा हैं उन पर अपनी रहमतों की बरखा बरसा, और उनकी औलादों को उनकी आंखों की ठंडक बना। अल्लाह हमारे मुल्क पाक की हिफाजत फरमा, अल्लाह बिलाद हरमैन की हिफाजत फरमा, अल्लाह पूरे आलम इस्लाम की हिफाजत फरमा, अल्लाह हमारे मुल्क पाक में और पूरे आलम इस्लाम में किताब सुन्नत को जारी और सारी फरमा, अल्लाह हमारी इस मस्जिद को अपनी रहमत से किताब सुन्नत का मरकज बना, अल्लाह इसे किताब सुन्नत का किला बना,
अल्लाह हर आने वाले वक्त में इस मस्जिद की खैर को पहले से ज्यादा फरमा, अल्लाह इस मस्जिद को हर शर से बचा, अल्लाह जो कोई इस मस्जिद से मोहब्बत करे, इसकी खिदमत करे, इससे प्यार करे, ए अर्श वाले रब करीम आप उससे प्यार करना, अल्लाह जो हजरात ख्वातीन पहले दिन से मस्जिद की जगह से लेकर अब तक इसकी खिदमत कर चुके हैं, कर रहे हैं और कयामत तक जो करेंगे, अल्लाह उनकी जानों में, उनके मालों में, उनकी औलादों में, उनके दीन में, उनकी दुनिया में अपनी शान के मुताबिक खैर व बरकत नाजिल फरमाना। और अल्लाह हम नालायकों और हमारी नस्लों को ऐसे खुशबख्त लोगों में शामिल फरमाना। अल्लाह हमारी फरियादों को कबूल फरमा। अल्लाह मौत के दिन तक किताब व सुन्नत की मजलिसों में हाजिरी से महरूम न करना। अल्लाह ये नेमत है आपकी तरफ से। अल्लाह मौत का दिन भी अपने फजल व करम से इस नेमत से खाली न करना। अल्लाह अपने फजल व करम से हाजरीन मजलिस और तमाम अहले इस्लाम उन पर रहम फरमा। اللهم انا نسالك باننا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد امين يا رب العالمين पढ़ने के बाद अब फैसला किस तरह करें कि ये शेख साहब हैं, शेख साहबों की बात तो शेख साहब वाली होती है।